Hello guys, this is day 3 of our stay in मुक्तेश्वर एट कृष्णा ऑर्चर्ड रिजॉर्ट। सुबह उठते ही सबसे पहले मैंने अपने होटल रूम से जो व्यू देखा ना, इट वॉज जस्ट वाओ। हर तरफ ग्रीनरी ही ग्रीनरी, फ्रेश माउंटेन एयर और इतनी शांति। लिटरली मन को एक अलग ही सुकून मिल रहा था। मतलब ब्यूटीफुल ऑर्चर्ड्स, ओपन स्पेस और दूर दूर तक माउंटेन ही नज़र आ रहे थे। इट फेल्ट सो काम एंड पीसफुल, जैसे सिटी की सारी टेंशन यहीं आके ख़त्म हो गई हो। देन हम फ्रेशन अप हुए और हम निकल गए थे भालूगढ़ वाटरफॉल के लिए। तो स्टे ट्यून्ड फॉर मोर अपडेट्स। तो गाइस वी रीच भालूगढ़ वाटरफॉल। हमने अपनी गाड़ी पार्क की यहाँ पे, और यहाँ पे बहुत ही अच्छे मीडोज़ वगैरह हमें दिख रहे थे। ये देख सकते हैं आप, दिस इज़ एंट्री गेट ऑफ भालूगढ़ वाटरफॉल। तो लेट्स एंटर। यहाँ पे एंट्री गेट पे के पास ही टिकट पे थोड़ा सा रश था। मेरे हस्बैंड ने हम दोनों के लिए टिकट लिए। यहाँ का टिकट कॉस्ट बहुत ही मिनिमल है, जस्ट ओनली 60 रुपीज़ पर पर्सन। देन हम भालूगढ़ वाटरफॉल की ओर बढ़ने लगे, और हमें रास्ते में भी अच्छे अच्छे व्यूज़ एंजॉय कर रहे थे हम। हेलो गोलू, हेलो। कहाँ जा रही हो अब तुम? हम जा रहे हैं भालूगढ़ वाटरफॉल, और अभी हम एंट्री कर चुके हैं। यहाँ से बहुत ही अच्छा सीनिक ब्यूटी है, आपको पहाड़ भी दिखाई देंगे। चलिए आपको ले चलते हैं वाटरफॉल की ओर। गाइस तो यहाँ एकदम एंटर करते ही एडवेंचर वाइब स्टार्ट हो गई थी। द पाथवे इटसेल्फ वाज सो ब्यूटीफुल। रास्ते में जैसे ही हम आगे चलते जा रहे थे, हमें छोटे छोटे वाटर स्ट्रीम्स और मिनी वाटरफॉल्स दिखने को मिल रहे थे। पानी की आवाज़ भी इतनी सूदिंग सी लग रही थी, जैसे नेचर का अपना ही म्यूज़िक चल रहा हो। ऑनेस्टली मैं तो हर थोड़ी देर में रुक रुक के वीडियोज़ बना रही थी, इतना ब्यूटीफुल सब था। रास्ता थोड़ा सा अपहिल, थोड़ा सा डाउनहिल बोथ था, लेकिन सराउंडेड बाय द ग्रीनरी एंड माउंटेन्स, तो एकदम भी थकान नहीं फील हो रही थी। हर तरफ बस फ्रेश हवा, ऊंचे ऊंचे पेड़ और एकदम नेचुरल इन्वायरमेंट। और बीच बीच में हमें कुछ स्मॉल स्मॉल शॉप्स भी लगी हुई थी, जहाँ पर हमें स्नैक्स, मैगी, कोल्ड ड्रिंक, कॉफ़ी ये सब मिल रहे थे। और यहाँ देख सकते हैं मिनी वाटरफॉल भी था, इवन यहाँ पे एक झूला भी था, जहाँ फिर मैंने वापस आते तो समय झूला था। ये मिनी स्टॉल्स भी थे, जहाँ पे आप कुछ लोकल आइटम्स भी देख सकते हैं। और ट्रैक के बीच में ऐसे छोटे छोटे स्टॉल्स देख के भी बहुत अच्छा लगता है, बिकॉज यू कैन जस्ट पॉज, रिलैक्स एंड एन्जॉय द व्यू। तो गाइस लिटरली जो वाटरफॉल तक पहुंचने से पहले का भी जो जर्नी पाथ था ना, वो भी इतना ब्यूटीफुल था कि जितना डेस्टिनेशन जितना ब्यूटीफुल होने वाला था उतना ही ब्यूटीफुल था। ये बीच बीच में शायद थोड़ी गर्मी थी, इसलिए कुछ वाटरफॉल का पोर्शन सूख गया था। और जैसे ही हम नीचे जा रहे थे, हमें पानी की आवाज़ और क्लियर होती जा रही थी, और हमारा एक्साइटमेंट लेवल भी और बढ़ता जा रहा था। तो गाइस वी आर ऑलमोस्ट टू रीच। तो अब बस आप देख रहे हैं, यहाँ पे कुछ वाटरफॉल वाला सूख गया था, नहीं तो यहाँ पे बीच में, पानी के एकदम बीच में आप बढ़िया अपना कॉफ़ी या फिर कोल्ड ड्रिंक वगैरह एंजॉय करें, तो इट्स वेरी बेस्ट। तो जैसे जैसे हम नीचे जा रहे थे, पानी की आवाज़ और ज़्यादा लाउड और क्लियर होती जा रही थी, और मैं बहुत ही एक्साइटेड हो गई थी। लेट्स गो। एंड फिर फाइनली वाओ मोमेंट आ ही गया था। जैसे ही हम लास्ट टर्न क्रॉस करके आगे बढ़े, सामने भालूगढ़ वाटरफॉल का फुल व्यू था।
टॉल, पावरफुल और बिल्कुल रॉ नेचुरल ब्यूटी। ऊपर से गिरता हुआ वाइट फोमी वाटर, नीचे रॉक्स पर ऐसे टकराता हुआ और चारों तरफ मिस्ट सी फील हो रही थी। इट लिटरली फेल्ट लाइक वी वर इनसाइड अ मूवी सीन। मैं बस कुछ सेकंड्स के लिए वहाँ खड़ी रह गई, जस्ट स्टेयरिंग एट द वाटरफॉल। इतना पीसफुल और पावरफुल दोनों एक साथ कैसे हो सकता था। और इन्होंने यहाँ पे एक्चुअली एक रोप लगाई हुई थी ताकि रोप से जैसे नीचे था पीछे था वो बहुत ही गहरा था, तो जस्ट जिन लोगों को स्विमिंग वगैरह आता है दे कैन ओनली गो, मतलब ऑल दो मैनी पीपल वर गोइंग एंड वी वर नॉट अलाउड टू गो इनसाइड वाटरफॉल विदाउट लाइफ जैकेट। सो those who were going inside waterfall they have to wear life jacket। तो हमने वहाँ एक्चुअली हम वाटरफॉल्स के अंदर मतलब बस हाफ अ फुट तक गए थे बिकॉज वी डिडंट हैव आवर क्लॉथ्स टू गो इनसाइड वाटरफॉल और हम पूरा भीगते। तो हमने वहीं पे बहुत सारी फ़ोटोज़ वीडियोज़ क्लिक किए, थोड़ा टाइम बस ऐसे ही। एक्चुअली वाटरफॉल का पानी इतना ठंडा था ना, मैं जैसे ही अपना लेग उसमें मैंने लेग बस रखा और मैं वापस आ रही थी। मतलब एकदम नेचुरल जैसे रहता है ना, एकदम क्रिस्टल क्लियर वाटर था, जो आप वीडियो में भी देख सकते हैं। तो हमने वहाँ वाटरफॉल में काफ़ी इन्जॉय किया। थोड़ा तो रश था ही बिकॉज थोड़ा टाइम हो गया था। और ऐसे प्लेस पे आके ऐसा रियलाइज़ होता है कि नेचर के सामने हम इतने छोटे हैं और कितनी ज़रूरत है कभी कभी सिटी लाइफ से ब्रेक लेने की। वहाँ का एनवायरनमेंट मतलब एकदम इतना काम पीसफुल था और आसपास बर्ड्स की आवाज़ आ रही थी, कोई ट्रैफिक नहीं, कोई साउंड नहीं, कोई स्ट्रेस नहीं, बस एकदम पीस। तो मुक्तेश्वर में ये जो वाटरफॉल का एक्सपीरियंस था ये हमारा काफ़ी अच्छा रहा। तो गाइस इसके बाद स्टे ट्यून, हम नेक्स्ट कौन से प्लेस पे जाने वाले हैं आपको सब दिखाएंगे ही। हम दोनों वाटरफॉल में पैर रख के बस एंजॉय कर रहे थे। और हाँ, अब इसके बाद तो गाइस वाटरफॉल से लौटते समय ये बहुत ही प्यारा सा झूला मुझे दिख गया था और मैंने जिद किया कि मुझे इस झूले में झूलना है। तो फाइनली मैं इस झूले में झूल के एकदम बचपन की याद आ गई थी, जैसे बचपन में हम नानी के घर जाते थे और ऐसे झूलों में झूलते थे। बहुत ही अच्छा था ये झूला और मुझे बहुत मज़ा आया इस झूले में झूलने में। आई वॉज enjoying a lot नेचर में ऐसे झूला। और काफ़ी ज़्यादा ऊंचा भी, मतलब जो रोप बंधी हुई थी वो काफ़ी ऊंचे पेड़ से बंधी हुई थी। एंड आई इंसिस्ट माई हस्बैंड ऑल्सो कि वो भी झूले, बट उसने बोला उसे नहीं झूलना है। देन हम थोड़ा थक गए थे और हम एक शॉप पे रुके जहाँ पे हमने लेमन वाटर इन्जॉय किया। एंड देन इसके बाद हमने सोचा कि हम इतना दूर आए हैं तो हम नीम करौली बाबा के दर्शन भी कर लेते हैं। तो हम निकल गए थे नीम करौली बाबा के दर्शन के लिए। और ये देखिए हम नीम करौली पहुंच ही गए थे और यहाँ हमने दर्शन किए, ऑल्दो थोड़ा रश था। और फिर हम निकल गए बैक टू आवर होम। तो देन रास्ते में हमें बहुत भूख लग रही थी, सो वी स्टॉप एट वन रेस्टोरेंट और इन मुजफ्फरनगर। यहाँ वाइब्स काफ़ी अच्छा था, अंदर का एम्बियंस भी काफ़ी कोजी था। तो हमने अपना नॉर्मल खाना वही जो रहता है वो ऑर्डर किया, लाइक दाल एंड वन दिस सब्जी आलू जीरा ऑर्डर किया, रोटी ऑर्डर किया। फिर हमने अपना खाना खाया एंड लाइक दैट आवर डे 3 ended and this was like just a so memorable. So guys, if you like this video, do like, share and subscribe to my channel. Yeah.